किसी भी कंपनी के ट्रैक्टर के मुकाबले जॉन डीरे ट्रैक्टर आगे से इतना जल्दी क्यों उठ जाता है? आखिर ये ट्रैक्टर आगे से इतना हल्का क्यों होता है? चलिए आज की वीडियो में इसके दो रीज़न जानते हैं। भाई नंबर 2 पर आता है इस ट्रैक्टर का फ्यूल टैंक, जो कि आगे होने के बजाय पीछे होता है और ट्रैक्टर के मुकाबले ये 60 लीटर का टैंक होता है। तो भाई 60 किलो वजन तो ये घट गया नंबर 1। और सबसे महत्वपूर्ण रीज़न को जानने से पहले अगर आप भी जॉन डीरे ट्रैक्टर के फ़ैन हो और नीसू देसवाल भाई को जानते हो तो वीडियो को लाइक कर एक प्यारा सा सब्सक्राइब कर दें। अगर